हे गाइस, वेलकम टू आवर व्लॉग। और आज हम लोग का लास्ट डे है तो देखते हैं हम लोग लेक के सामने बैठे हुए हैं, नैनी लेक और माल रोड पे बैठे हुए हैं हम लोग, और सजेशन दिए इस जगह के बारे में। आप बहुत खूबसूरत लग रहा है इस टाइम पे। देखिए हवा ठंडी ठंडी लग रही मैं है आपको और हम लोग दिखाता हूँ। टाइम पास कर रहे हैं यहाँ पे रह के। ये देखिए कितना अच्छी प्यारी सी है। मॉल रोड और ये मेरे फादर हैं, हेलो सजेशन दिए इस जगह के बारे में। हेलो दोस्तों, आप लोग अगर नैनीताल आना चाहते हैं तो आप लोग को यहाँ पे आने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा रखने की ज़रूरत नहीं है। आप बहुत कम पैसे में घूम सकते हैं। जैसे हम लोग मॉल रोड पे भी बैठे हुए हैं। यहाँ पे भी हम लोगों ने साइकिलिंग करी है, जिसमें 100 रुपीज़ पर कैंडिडेट में हम लोग को साइकिलिंग के लिए आधे घंटे के लिए रेंट पर साइकिल मिल जाती है और हम लोग उसको मॉल रोड पर यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप बहुत अच्छे टाइप के होटल्स हैं। होटल्स हाइट पे लेंगे तो थोड़ा अगर आपको रेट कम में मिल जाएगा, और थोड़ा मेन मॉल रोड पे लेंगे तो आपको थोड़ा सा रेट बजट बढ़ाना पड़ेगा आपको। जैसे अलका होटल है यहाँ का, काफ़ी खूबसूरत है। और एवलिन है ना, एवलिन होटल है। हाँ बताओ, तुम बताओ। और अगर आपको होटल बुक करना है तो आप लोग ऑनलाइन होटल बुक करेंगे तो उसमें क्या होता है, उसमें जो आपके एजेंसीज़ आप देखते हैं उनका मार्कअप रहता है, यानी उनका कमीशन रहता है, तो वो आप लोगों को काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ेगा। तो अगर बहुत पीक सीज़न है तो उसके लिए तो फिर आपको ऑनलाइन बुक करके आना पड़ेगा। और इन केस अगर आप आना चाहते हैं, अभी आना चाहते हैं दशहरे में, तो यहाँ पे भी आप आते हैं तो बहुत से कैंसिलेशंस भी होते हैं, जिस पे होटल्स वगैरह में आप डायरेक्ट आते हैं तो उनके पास रूम अवेलेबल होते हैं, क्योंकि नैनीताल में होटल बहुत सारे हैं। तो जैसे हम लोगों ने होटल जो बुक किया था वो 3000 में बुक किया था, 3000 में। बट अभी जब हम लोग यहाँ पर आए हैं तो उससे अच्छे होटल हमको यहाँ पे 1500-2000 में ईज़िली अवेलेबल यहाँ पे मिल गए हैं। तो इससे हम लोग को ये लगा कि 1500-2000 में बहुत अच्छे होटल आपको यहाँ पे अवेलेबल मिल सकते हैं। आराम से आप आके डायरेक्टली भी बुक कर सकते हैं। मिलते हैं ब्रेक के बाद। हाँ तो गाइस, ये हम लोग थोड़ा सा टहल के एंजॉय कर रहे हैं। ये नैनी लेके देख सकते हैं, बहुत प्यारी लेक है। इसके अंदर आपको फिशेस बहुत सारी मिल सकती हैं। इस वक्त सनलाइट इतनी अच्छी है ना कि इतना अच्छा पानी लग रहा है, कलरफुल ग्रीन ये और देखिए। पहाड़ियाँ बहुत खूबसूरत लग रही हैं। आपने वो गाना सुना होगा, ये हंसी वादियाँ, बिल्कुल सूट कर रहा है इसके ऊपर, बहुत प्यारा लग रहा है। आइए अब थोड़ा आगे। इतना अच्छा लग रहा है ना दोस्तों कि आप यहाँ पे आके फुल एंजॉय कर सकते हैं। वो देखिए बोट कितनी खूबसूरत है। वो देखिए, खाली नाश्ता करके आए हैं, चाय वाय पी के बस खाली। अभी थोड़ा सा और कुछ खाना, यहाँ पे भुट्टे गरम बन रहे हैं और वो खाने का दिल कर रहा है। माउंटेन पे ये सब चीज़ों के मज़ा ही कुछ और होता है। यहाँ पे आप चल चल के घूमिए, टहलिए, ये इतना देखिए। अच्छा लगेगा। ये देखिए आप, इधर ग्रीनरी की वजह से देखिए कितना अच्छा प्यारा लग रहा है। चल ना आगे। और आप रश देखिए, बस रश देखिए, आज ही से रश शुरू हुआ है। पता है बहुत अच्छी लग रही हाँ, है ये धूप। मतलब वो नहीं है जिससे हम लोग को दिक्कत हो, बहुत प्यारी धूप है। ये देखिए गाइस कितना कितना प्यारा है। खूबसूरत है। ये देखिए आप लोग यहाँ पे आके बोटिंग कर सकते हैं। खुद से नाव चला के जाने का मज़ा ही कुछ और है दोस्तों। ये देखिए आप, और पानी का कलर आप देखिए एक बार, कितना फिशेस भी हैं, वो और देखिए। फिशेज भी थी। अभी वो हम लोग देखिए। खाना खिला के आ रहे थे। वो देखिए फिशेस, 1 2 देखिए कितनी सारी। देखिए छोटी छोटी दिख रही हैं। और ये मौसम बहुत ज़बरदस्त है, आपको ना ठंडक लगेगी बहुत ज़्यादा और ना गर्मी। देखिए अभी भी हम लोग सिर्फ एक ये देखिए, सिर्फ एक हुडी में है, इसमें भी गर्मी लग रही है, नॉर्मल है बिल्कुल। ये सिर्फ और देखिए। सिर्फ एक हुडी में। और ये देखिए, और ये देखिए मॉल रोड पे भीड़ देखिए, भीड़ आप देखिए 2 अक्टूबर और ये सब की वजह से कितनी ज़्यादा भीड़ चल रही है इस वक्त। लोग एंजॉय करने, गाड़ियाँ देखिए आप कैसे चल रही हैं। अभी हम लोगों ने साइकिलिंग भी करी थी। हाँ ये देखिए, अभी मेरे बेटे ने साइकिलिंग की है और खूब एंजॉय किया है। मज़े किए हैं बिल्कुल, ये देखिए, बिल्कुल मज़े। ये देखिए बहुत कितने प्यारा लोग हैं। मौसम हो रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। आप यहाँ पे फुल टाइम आके एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे बैठ के हम लोगों ने चाय पी है, अभी यहाँ पे काफ़ी टाइम स्पेंड किया है, क्योंकि आज हम लोग का लास्ट डे है तो इसलिए हम लोग ज़्यादा अब बाहर नहीं जा रहे हैं साइट सीइंग देखने। अगर आप लोग बजट में घूमना चाहते हो तो नैनीताल बेस्ट जगह है, बेस्ट जगह है नैनीताल।
देखिए ये है रेंटन साइकिल, यहाँ पे आप लेके आराम। पूरी एक साइकिल है, ये देखिए लाइन से लगी हुई है, रेंट कर सकते हैं। देखिए अलग है। डबल वाली भी है ना जिशान, वो देखो हाँ, आगे डबल वाली ये है। डबल वाली हो गई। ये देखिए हस्बैंड वाइफ हैं या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है या फैमिली है, जो भी है। जो भी है चला हाँ। सकते हैं। और फ्लैट टायर बाइक्स हैं यहाँ पर, नॉर्मल मज़े कर रहे हैं। ये देखिए हिल्स पे आइसक्रीम खाने का मज़ा ही कुछ और है। बस थोड़ा सा हेल्थ का ध्यान रखना है। बहुत यम्मी है। फ़ोन बज रहा है इनका, ऑफिस से कॉल आ रही होगी, साथ में बिजनेस भी चलता रहता है ना इनका हर जगह पे। अजीम यहाँ पे बैठे हुए हैं निशान के पास, ये यहाँ पे बैठ के फुल मज़े ले रहे हैं लेक के। ये देखिए इसी में मोबाइल पे काम भी चल रहा है इनका साथ में। और ये देखिए मैं क्या जा रहा हूँ। ये देखिए मेरा नोटी बच्चा, बदमाशियाँ इनकी ख़त्म ही नहीं हो रही है। वीकेंड पे घूमने आए थे और पूरा फुल एंजॉय, एग्ज़ाम के बाद का पूरा फुल एंजॉय चल रहा है। एग्ज़ाम ख़त्म हो गया, उसके बाद का फुल एंजॉय चल रहा है। अब जा रहे हैं हम लोग आइसक्रीम खाने। अब ये लोग जाएंगे आइसक्रीम खाने। बेटा चलिए आइसक्रीम लीजिए, निकालिए कौन कौन सी खानी है। और ये आइसक्रीम भी आपको दिखाते हैं। हाँ